हेलो व्हाट्स अप गाइस, सचिन साटम हियर और स्वागत है आपका किट में। तो आज मैं आपको सॉल्यूशन दूंगा नो डिस्प्ले या कंटिन्यूस बीपिंग साउंड के बारे में। यह है Lenovo ThinkPad। इस लैपटॉप में भी ऑलमोस्ट सेम प्रॉब्लम है। पावर तो ऑन हो रही है लेकिन डिस्प्ले नहीं आ रहा। कभी कभी ऐसा भी हो सकता है कि आपका लैपटॉप में कंटिन्यूस बीपिंग साउंड आ जाए। तो इन सब का प्रॉब्लम एक ही है, उसकी रैम। तो अभी इस लैपटॉप के बैक साइड में उसका रैम पैनल हम ओपन करेंगे, जो स्पेशली रैम ओपन करने के लिए दिया है। तो ये है इसकी रैम। तो इसके नॉब को साइड में पुश करके ओपन करेंगे तो आप देख सकते हैं इसके जो गोल्डन का ट्रैक है उसमें काफ़ी कार्बन जमा हुआ है, जो ब्लैक कलर में आपको दिख रहा होगा। तो अभी हमें इसे क्लीन करना है। इसके लिए आपको कोई बड़े हार्डवेयर इक्विपमेंट की ज़रूरत नहीं है, बस सिंपल इरेजर से काम चल जाएगा। और उसके जो ट्रैक है गोल्डन कलर के, उसके ऊपर ही हमें हल्के से रब करना है और हमें सिर्फ गोल्डन ट्रैक पे ही रब करना है। उसके बाजू के जो छोटे छोटे कंपोनेंट्स हैं उसका ध्यान रखना है हमें, और एज इट इज़ उसको प्लेस करना है। और फिर इसे हम क्लोज कर देते हैं। चलिए अभी मैं आपको वापस इसको ऑन करके दिखाता हूँ। पावर ऑन और डिस्प्ले आ गया। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज़ इसको लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और मेरे नए आने वाले वीडियोस के अपडेट आपको मिलने के लिए नोटिफिकेशन ज़रूर क्लिक करें। थैंक यू।